Good evening, students. I'm Hemlata Yadav, and I'm explaining you about new chapter, that is chapter 3. We have started this chapter in biotechnology. It is genomics and bioinformatics. So we are about to start it. Let me open the chapter. So biotechnology class 12, and it's chapter 3, genomics. The word genomics was coined by the Thomas Roder in it was coined by, we have discussed that that genomics was coined by Thomas Roder in 1986, and it described the scientific discipline of mapping, sequence, and analyzing genomes. H. Winker in 1920 had coined the term genome to implicate the complete set of chromosomal and extra chromosomal gene of organism, a cell, an organelle, or a virus. The field of genomic relies upon bioinformatics, which is the biological information storing the databases, computer to store the biological information. During the mid-1980s to late 1980s, the researchers started to use computers as central sequence repository from where data could be accessed. So this we have studied, that how the genomics deal with the sequencing, the gene genetic mapping, and how bioinformatics was used to store the data and biological information was stored in the database by the bioinformatics. So this genomics is related. We have also understood that genomics ke andar humne human genome project ke bare mein padha ki kis tarah se it was an international project. And how firstly the attempt was done by the express sequence tags. Express sequence tags se pehle humne discuss kiya tha ki express sequence tag se hua tha. So and now we can share the screen. So this was our chapter starting that Thomas Roder has coined the genomics, and in 1920 H. Winker has coined the term genome to implicate the complete set of chromosomal and extra chromosomal gene of an organism or organelle or a virus. So pura complete set kisi organism ka genes ka organelle ka ya or virus ka उसको जीनोमिक्स कहते हैं, जीनोम कहते हैं. प्रोग्रेस स्टेजेस में हुई थी ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट की. जे क्रेग वेंटर ने, जो रिसर्चर्स थे नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के, उन्होंने अपने कोलीग्स के साथ 1990s में डिवाइस कर लिया जीन को फाइंड करने का तरीका. एंड ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट की स्ट्रेटजी को उसने यूज किया सीक्वेंसिंग क्रोमोसोमल डीएनए वन बेस एट अ टाइम उन्होंने ना करके सीक्वेंस ईटीएस यानी एक्सप्रेस सीक्वेंस ईएसटीज के थ्रू किया. ईएसटीज में उन्होंने कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए आरएनए आइसोलेट करके टिश्यूज से फिर उनके कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए बनाकर और बाय द यूज ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए ही सीक्वेंस्ड जे क्रेग वेंटर.
That was a simple approach, and here the development of EST is considered to be have demonstrated the feasible of a very useful and EST libraries bhi ban payi iski wajah se Craig Venter ne fir evolving approaches jo ab change ho rahi hain approaches jo new approaches is field mein use hoti hain जिसमें होल जीनोम भी सीक्वेंस किया जाता है उसे शॉटगन स्ट्रेटजी बोलते हैं विच इन्वॉल्व्स रैंडम ब्रेकिंग ऑफ डीएनए इनटू सेगमेंट्स ऑफ वेरियस साइज क्लोनिंग द फ्रेगमेंट इनटू वेक्टर देन अलग अलग साइज में फ्रेगमेंट करने के बाद वेक्टर को और उनको क्लोन करना पड़ता है क्लोन करते हैं उन्हें वैक्टर्स में सिंस द फ्रेगमेंट्स आर रैंडमली क्लीव्ड फ्रॉम द जीनोम They tend to overlap and genome assembly program is used to fit continuous pieces of matching overlapping ends. This method was validated by sequence the entire genome of few selected microorganisms. तो ये method validated हो गया है sequencing का entire genome few selected microorganisms के sequence करे गए हैं. This is how first set of whole genome sequences to the smallest genome mycoplasma. Genitalium, Haemophilus, Influenza, RD was released. To analyze the data, several computer programs have to be adopted by fast computers. Later, several new programs were also written to accomplish the task of sequence assembly. Craig Venter established an organization called Institute of Genomic Research, located in Maryland, USA, and soon whole genome sequences were determined for many other bacteria, including those that live in exotic environments, such as hot temperature and deep sea vents. Several bacteria of medical importance were also sequenced during this time. Several groups of Europe were also included, initiated whole genome sequencing of bacteria, such as mycoplasma, tuberculosis, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस बेसिलस सिप्टिलिस पाश्चर इंस्टीट्यूट तो यहाँ तक हमने पहले पिछले वीडियो में डिस्कस कर लिया था कमर्शियल एरा ऑफ जीनोमिक बिगिंस विद द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ सेलुलर जीनोमिक विद डेडिकेटेड टू सीक्वेंसिंग ऑफ ह्यूमन इन द माउस जीनोम कमर्शियल एरा जीनोमिक का शुरू हुआ सेलुलर जीनोमिक्स नाम के एस्टैब्लिशमेंट से जिसने डेडिकेट किया ह्यूमन जीनोम को सीक्वेंस करा और माउस के जीनोम को भी सीक्वेंस करा कंपेयर टू माइक्रोबियल जीनोम ह्यूमन जीनोम इज लार्जर 3×10^9 बेस पेयर्स एंड आल्सो कंटेन लॉट ऑफ रिपीटेड सीक्वेंसेस दीज रिपीटेड सीक्वेंसेस प्रेजेंट डिफिकल्टीज इन सीक्वेंस असेंबली बिकॉज डाउट्स अराइज विद रिगार्ड टू देयर ट्रू ऑर्डर ऑफ अरेंजमेंट इन द जीनोम द पार्ट कंटेनिंग द जीन्स वर समवॉट ईजियर टू असेंबल द प्रॉब्लम ऑफ द फ्रीक्वेंस sequence assembly of repeats of unique sequences by the computer is akin to its example suppose you were blindfolded and asked to kyunki repeats the bahut zyada human genome mein in human genome repeated sequences bhi bahut hote hain to is wajah se unko assign kar pana aur unki jagah bata pana bahut mushkil hota tha kyunki jaise ki maan lo agar aapko ek box mein se आप की आंखों पे पट्टी बांधे आपको बॉल्स चुननी है तो बॉल अगर एक जैसी साइज की होंगी रिपीटेड होंगी या पर अलग अलग कलर की होंगी तो आप सेम तरह की बॉल पहचानने में बहुत आपको मुश्किल होगी सेम यहाँ पे हो रहा था जब रिपीट फ्रेगमेंट्स थे तो रिपीटेड फ्रेगमेंट एक जैसे बार बार एक ही जैसे कट बनाते थे तो उनको कैसे अरेंज करे लाइन बाय लाइन तो ये मुश्किल होती थी But the unraveling of human genome sequence gave us surprise. Initial EST sequencing had led to estimate of 1 lakh genes being present in the human genome. पहले 1 lakh gene का estimate हुआ था, but जब human genome ढूंढा गया, surprise से estimate से काफी कम पाया gene, सिर्फ 30,000 थी gene. तो ये हमें discover किया हमने. ये हमारे सामने ओपन होके आया कि 1 लाख जीन की जगह हमारे अंदर सिर्फ 30,000 जीन है और ड्रोसोफिला मेलनोजास्टर जो हमसे बहुत छोटी है सिर्फ हमारी जीन उससे दुगनी है पोजेसिंग ओनली ट्वाइस द नंबर ऑफ जीन्स ऑफ फ्रूट फ्लाई चैलेंजेस अस टू सर्च फॉर अदर एक्सप्लेनेशंस दैट अंडरलाइन द कॉम्प्लेक्सिबिलिटी ऑफ ह्यूमंस इट टर्न्स आउट टू बी दैट ह्यूमंस कैन अचीव दिस थ्रू कॉम्बिनेशन ऑफ द जीन्स यू कैन अंडरस्टैंड दिस बाय एन एग्जाम्पल
हमारे अंदर कॉम्बिनेशन बनाने की बहुत ज्यादा पावर है। सपोज अ मैकेनिक के पास 20 या 30 टूल है और हर टूल एक स्पेसिफिक काम कर सकता है, तो वो सिर्फ 20 या 30 काम कर सकता है। पर अगर हर एक टूल के अंदर कुछ ऐसा पार्ट हो जो फ्लेक्सिबल हो और जो खुल सकता है, तो वो कई और टूल बनाने के काम भी आ सकता है। नेचुरली कॉम्बिनेशन करके मैकेनिक के पास 100 से भी ज्यादा टूल हो सकते हैं। बिलो द सेक्शन ऑन जीनोमिक एक्सप्लेन द डिफरेंट ब्रांचेस ऑफ दिस एक्साइटिंग जीनोमिक्स भी कुछ ऐसा ही एक्साइटिंग न्यू एरिया ला रहा है। विद द डेवलपमेंट ऑफ ऑटोमेटेड सीक्वेंसिंग इट हैज बीन पॉसिबल टू सीक्वेंस जीनोम ऑफ मेनी ऑर्गेनिज्म अकॉर्डिंग टू द लेटेस्ट लिस्ट डिस्प्ले दैट एनसीबीआई नेशनल सेंटर फॉर बायोटेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन साइट्स देयर आर 1409 कंप्लीट जीनोम सीक्वेंसेस ऑफ बैक्टीरिया एंड आर्किया 40 कंप्लीट जीनोम सीक्वेंसेस ऑफ यूकैरियोट्स एंड 2537 कंप्लीट जीनोम सीक्वेंसेस ऑफ वायरसेस द सीक्वेंसिंग प्रोजेक्ट्स हैव शोन सेवरल इंटरेस्टिंग एंड अनएक्सपेक्टेड फाइंडिंग्स द टर्म जीनोमिक्स इटसेल्फ हैज अंडरगॉन एक्सपेंशन इन द लास्ट फ्यू ईयर्स एंड इन द प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट ऑल्सो इंक्लूड जीनोम फंक्शन जीनोमिक्स कैन बी ब्रॉडली डिवाइडेड इनटू स्ट्रक्चरल जीनोमिक एंड फंक्शनल जीनोमिक व्हाट इज स्ट्रक्चरल जीनोमिक्स स्ट्रक्चरल जीनोमिक्स पर्टिकुलरली इन्वॉल्व्स हाई थ्रूपुट डीएनए सीक्वेंसिंग फॉलोड बाय असेंबली एंड ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट ऑफ द डीएनए सीक्वेंसेस सो शॉर्ट मेथड जो यूज होगा वो हाई थ्रूपुट डीएनए सीक्वेंसिंग का मेथड यूज होगा और फिर उसके बाद असेंबली ऑर्गेनाइजेशन और मैनेजमेंट भी करेंगे डीएनए सीक्वेंसेस का। इट रिप्रेजेंट एन इनिशियल फेज ऑफ जीनोम एनालिसिस विच इन्वॉल्व द कंस्ट्रक्शन ऑफ हाई रेजोल्यूशन जेनेटिक फिजिकल और ट्रांसक्रिप्शन मैप ऑफ ऑर्गेनिज्म और इसमें हम कंस्ट्रक्ट भी कर सकते हैं हाई रेजोल्यूशन जेनेटिक फिजिकल और ट्रांसक्रिप्ट मैप को। द अल्टीमेट फिजिकल मैप ऑफ एन ऑर्गेनिज्म इट्स इट्स कंप्लीट डीएनए सीक्वेंस ऑल्दो इन द लास्ट फ्यू ईयर्स with the complete several genome sequencing projects the term structural genomics have undergone transition several structural genomic initiatives now encompasses systematic and high throughput determination of three dimensional structures of all proteins the information and reagents provided by structural genomics are used to design globe genome wide experiments to identify functions of protein so इसमें सिस्टमैटिक हाई थ्रूपुट डिटरमिनेशन थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर्स सारे प्रोटीन के डिटरमिनेशन भी कर सकते हैं इस मेथड में स्ट्रक्चरल जीनोमिक्स में। नाउ फंक्शनल जीनोमिक्स रिप्रेजेंट अ न्यू फेज ऑफ जीनोम एनालिसिस एंड रिलीज विद द रिकंस्ट्रक्शन ऑफ जीनोम टू डिटरमाइन द बायोलॉजिकल फंक्शन ऑफ जीन्स एंड द इंटरेक्शन बिटवीन जीन्स। तो अगर हम रिकंस्ट्रक्शन करें जीनोम का उनको अगेन बना कर देखें आर्टिफिशियली तो फिर उसके बारे में हम ये जान सकेंगे कि उसके बायोलॉजिकल फंक्शन क्या हैं और उसके दूसरे जीन्स के साथ क्या इंटरेक्शन है। द फंडामेंटल स्ट्रेटजी इन अ फंक्शनल जीनोमिक अप्रोच इज टू एक्सपैंड द स्कोप ऑफ बायोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन फ्रॉम स्टडिंग सिंगल जीन और प्रोटीन टू आर स्टडिंग ऑल जीन्स और प्रोटीन एट वंस इन सिस्टमैटिक मैनर। फंक्शनल जीनोमिक इज देयरफॉर कैरेक्टराइज्ड बाय हाई थ्रूपुट लार्ज स्केल एक्सपेरिमेंटल मेथोडोलॉजीज कंबाइंड विद स्टैटिस्टिकल एंड कंप्यूटेशनल एनालिसिस ऑफ रिजल्ट्स। तो इसमें स्टैटिस्टिकल और कंप्यूटेशनल एनालिसिस भी की जाती है रिजल्ट्स की। जीनोम सीक्वेंसिंग प्रोजेक्ट्स देयर आर सेवरल रीजंस फॉर कंप्लीट सीक्वेंसिंग जीनोम। जीनोम हम कभी भी सीक्वेंस करते हैं तो क्या रीजन होते हैं जीनोम सीक्वेंसिंग प्रोजेक्ट्स आए इतने सारे। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट भी आया और दूसरे ऑर्गेनिजम्स का डीएनए भी जीनोम सीक्वेंस किया गया। तो व्हाट आर द रीजंस व्हाई वी डू दिस जीनोम सीक्वेंसिंग प्रोजेक्ट्स देयर आर सेवरल रीजंस। फर्स्ट इट प्रोवाइड्स अ मींस फॉर द डिस्कवरी ऑफ ऑल द जीन्स एंड दस प्रोवाइड्स एन इन्वेंट्री ऑफ जीन्स। सबसे पहले ये एक मीन्स देता है डिस्कवरी का हर जीन के लिए, दस एक इन्वेंट्री भी बनाता है जीन की, क्योंकि अगर हम जीनोम सीक्वेंस करते हैं तो हमको नए नए जीन्स के बारे में पता चलता है एंड प्रोवाइड करता है एक लाइब्रेरी जैसी
एक डाटाबेस इन्वेंट्री मतलब एक लिस्ट पता चलती है हमें जीन्स की। सेकंड रीजन क्या होता है, सीक्वेंस शो द रिलेशनशिप बिटवीन जीन्स, के जीन के बीच में रिलेशन क्या होता है ये भी सीक्वेंस शो करता है। थर्ड इट प्रोवाइड अ सेट ऑफ टूल्स फॉर फर्दर एक्सपेरिमेंटेशन, और हमें ऐसे डीएनए सीक्वेंस मिल पाते हैं जिनका हम फर्दर एक्सपेरिमेंट में काम कर सकते हैं। इट सेट ऑफ टूल्स मिल जाते हैं हमें फ्यूचर जनरेशन के लिए। फोर्थ सीक्वेंसिंग प्रोड्यूस एन इंडेक्स टू ड्रॉ एंड ऑर्गेनाइज ऑल द जेनेटिक इंफॉर्मेशन अबाउट ऑर्गेनिज्म। सीक्वेंसिंग हमें एक इंडेक्स देती है जिससे हम ड्रॉ कर सके और ऑर्गेनाइज कर सके सारी जेनेटिक इंफॉर्मेशन को अबाउट द ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म के बारे में हमें जितनी भी जेनेटिक इंफॉर्मेशन है उसे लाइन में लिख सके। फिफ्थ एंड द वेरी इंपॉर्टेंट ओवर टाइम इज दैट द होल जीनोम सीक्वेंस इज एन आर्की फॉर द फ्यूचर कंटेनिंग ऑल द जेनेटिक इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड टू मेक द ऑर्गेनिज्म। फिफ्थ में बहुत ही जरूरी है कि टाइम के साथ साथ दैट होल जीनोम सीक्वेंस इज एन आर्की बनाया जा सके होल जीनोम सीक्वेंस का, फ्यूचर कंटेनिंग ऑल द जीनोटिक इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड टू मेक ऑर्गेनिज्म, उसके अंदर सारी जेनेटिक इंफॉर्मेशन हो कि किस तरह से ऑर्गेनिज्म बनता है। देर आर सेवरल मेथड फॉर स्मॉल स्केल सीक्वेंसिंग ऑल दो मोस्ट ऑफ दीज डू नॉट स्केल वेल टू द सीक्वेंस इंटायर जीनोम्स। द टू मेन मेथडोलॉजीज यूज फॉर जीनोम सीक्वेंसिंग आर डिस्कस हियर, देर आल्सो have been described discussed in the introduction. Directed sequencing of bacterial artificial chromosome, you have already learned in the previous chapter, the bacterial artificial chromosome BSE vectors are capable of stably producing large complex DNA insert in E. coli. Vectors are used to make genomic libraries into which the insert size 8200 Dalton and 8200 KB. सो जीनोमिक लाइब्रेरी वेक्टर्स भी कि जीनोमिक लाइब्रेरी बनाने के लिए भी काम आते हैं, क्योंकि आपने जीनोमिक लाइब्रेरी हमने पढ़ा है सी डी एन ए लाइब्रेरी में पढ़ा है। वेक्टर में हम सी डी एन ए का पार्ट ज्वाइन कर देते हैं, जीनोम का पार्ट ज्वाइन कर देते हैं और लगभग 8200 KB का होता है वो। दिस लाइब्रेरी फाइंड ओवरलैपिंग एरेज ऑफ द कंटिन्यूस क्लोन कॉल काउंटिंग, जो बचा हुआ होता है वो अगर द रेस्ट्रिक्शन फ्रेगमेंट द बीएसई क्लोन आर देन मैप्ड द लाइब्रेरी स्क्रीन फॉर फाइंडिंग द कॉमन रेस्ट्रिक्शन फ्रेगमेंट्स। द बीएसई क्लोन आर देन मैप्ड टू फाइंड द ओवरलैपिंग एरेज। एक बार बहुत सारे वेक्टर हमने बना लिए, इनमें जीनोमिक लाइब्रेरी हमने क्लोन करवा दी, अब हम उन बीएसईज को क्लोन करके मैप के लिए भी यूज कर सकते हैं, और जो ओवरलैपिंग एरेज होंगे कंटिन्यूअस उनको हम जोड़ लेंगे, उन्हें कॉन्टिंग्स कहेंगे। द मैप्ड कॉन्टिंग्स आर सीक्वेंस बाय ब्रेकिंग लार्ज डीएनए फ्रेगमेंट टू स्मॉल पीसेस, देयरफॉर इन दिस डायरेक्टेड सीक्वेंसिंग स्ट्रेटजी पीसेस ऑफ डीएनए फ्रॉम एडजेसेंट स्ट्रेचेस ऑफ क्रोमोसोम्स आर सीक्वेंस्ड। रैंडम शॉटगन सीक्वेंसिंग इज वन अप्रोच टू सीक्वेंस जीनोमिक डीएनए। जीनोमिक डीएनए मैक्रोमोलिक्यूल आर वेरी लॉन्ग, जीनोमिक डीएनए का मैक्रोमोलिक्यूल वेरी लॉन्ग रहता है। जीनोमिक डीएनए मैक्रोमोलिक्यूल आर वेरी लॉन्ग एंड दे कंटेन मैनी जीन्स एंड अदर सीक्वेंसेस रिक्वायर्ड टू बिल्ड द होल ऑर्गेनिज्म। इवन विद द बेस्ट ऑफ द सीक्वेंसिंग टेक्निक्स वी गेट अ मैक्सिमम ऑफ 700 बेसिस ऑफ सीक्वेंस इंफॉर्मेशन फ्रॉम वन सिंगल रन ऑफ एन एक्सपेरिमेंट, देयरफॉर वी नीड टू स्ट्रेटजी टू सीक्वेंस द होल डीएनए। The random shotgun sequencing approach follow a very well-known common theme: divide a big problem into small tasks, solve these small tasks individually, finally add up all these solutions to get full final solution. Big genomic DNA molecule are broken down to small fragments, which are then cloned small 2 KB base pair and medium through medium 10 KB plasmid vector. Plasmid have specific site where these molecule can be inserted through enzymatic procedures. Thus, a library is constructed. Now, each clone is picked up randomly and sequenced from ends. By picking many clones of the sequencing them, we get large amount of sequencing observations so that there
Several of these sequences are identical. So even though in the theory, the entire genomic DNA sequence can be obtained in this way, in practice, this is not so. Some gaps of genomic diversity sequence do arise, and these gaps need to be closed by specific cloning of those region and additional sequencing. तो यहाँ पर हमने ये समझा, आगे के टॉपिक समझे, रैंडम शॉटगन सीक्वेंसिंग जो फ्रेगमेंट्स बनाती है रैंडमली. रैंडम शॉटगन सीक्वेंसिंग एक बड़ी सी प्रॉब्लम को छोटे छोटे चंक्स में, पार्ट्स में तोड़ने, छोटे स्मॉल प्रॉब्लम्स में ब्रेक करने का, डिवाइड एंड देन सीक्वेंस करने का मेथड है. डायरेक्टेड सीक्वेंसिंग बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम में डायरेक्टली जीनोमिक लाइब्रेरी वे में बना क्लोनिंग कराने का, क्लोनिंग सेगमेंट्स को, क्लोन सेगमेंट्स को सीक्वेंस करने का तरीका डायरेक्टेड सीक्वेंसिंग ऑफ बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम. रीजन जो है सीक्वेंसिंग के वो दिए हुए हैं कि इट इज द मीन्स फॉर डिस्कवरी ऑफ ऑल द जीन्स एंड नई जीन्स, नोवल जीन्स में पता चलेंगी, इन्वेंट्री भी काम भी करेगा. सेकेंड, सीक्वेंस शो द रिलेशनशिप बिटवीन जीन. थर्ड, इट प्रोवाइड टूल्स फॉर द फ्यूचर एक्सपेरिमेंटेशन. फोर्थ, सीक्वेंस प्रोवाइड इंडेक्स टू ड्रॉ एंड ऑर्गेनाइज ऑल जेनेटिक इन्फॉर्मेशन. फंक्शनल जीनोमिक्स, स्ट्रक्चरल जीनोमिक्स ये हमने पढ़ा. सो आई थिंक आपको ये समझ में आया होगा, और हमने रिवाइज भी किया कि सीक्वेंसिंग जीनोमिक्स होती क्या है, बायोइन्फॉर्मेटिक्स होती क्या है. सो विद दिस आई वॉन्ट टू एंड द लेक्चर हेयर. थैंक यू.